नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से नई वीडियो में। आज हम आपको JOAIT के 1867 पदों से जुड़ी बहुत बड़ी अपडेट आप सबके लिए लेकर आए हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दें 74 विभागों में भरे जाने वाले JOAIT के पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट आज से शुरू होने वाला है। फ्रेंड्स, आपको बता दें JOAIT पोस्ट कोड 817 के 1867 पदों के लिए कर्मचारी चयन आयोग मंगलवार यानी 1 फरवरी से दोबारा टाइपिंग टेस्ट लेने की प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है। इससे पहले भी इन पदों के लिए टाइपिंग प्रक्रिया शुरू की गई थी, लेकिन कोर्ट से स्टे लगने के बाद इसे स्थगित कर दिया गया था। 31 दिसंबर को कोर्ट में लगे स्टे के बाद कर्मचारी चयन आयोग ने इन पदों का टाइपिंग शेड्यूल जारी किया, जिसके तहत 1 से 24 फरवरी तक इन पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट किए जाएंगे। बता दें कि JOAIT पोस्ट कोड 817 के 1867 पदों के भरने के लिए 21 मार्च को लिखित छंटनी परीक्षा प्रदेश के 960 परीक्षा केंद्रों में आयोजित की गई थी। 1 जुलाई की इन पदों की छंटनी परीक्षा का परिणाम घोषित किया गया था, जिसमें 19,024 अभ्यर्थियों को अगली प्रक्रिया के लिए चयनित किया गया था। गौर है कि JOAIT पोस्ट कोड 817 के 1867 पदों के लिए प्रदेश भर से सबसे अधिक आवेदन आए थे। प्रदेश भर से 2,27,838 अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, जिनमें से 17,846 अभ्यर्थियों के आवेदन रद्द कर दिए गए थे। फीस जमा न होने के कारण इनकी आवेदन रद्द कर दिए गए थे। फ्रेंड्स, आपको बता दें एक दिन में 360 अभ्यर्थी टाइपिंग टेस्ट देंगे। JOAIT पोस्ट कोड 817 के लिए आयोजित टेस्ट में एक दिन में 360 अभ्यर्थियों को बुलाया गया है। सुबह 9 बजे से शुरू होने वाले टाइपिंग टेस्ट में प्रत्येक बैच में 30 अभ्यर्थी को टेस्ट लिया जाएगा। वहीं शाम तक 12 बैच का टाइपिंग टेस्ट आयोजित किया जाएगा। फ्रेंड्स, आपको मालूम होगा कोर्ट द्वारा स्टे लगने से अगस्त माह में टाइपिंग टेस्ट स्थगित किए गए थे और 31 दिसंबर को स्टे हटने के बाद 1 फरवरी से किया था टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल जारी। कोरोना गाइडलाइन के अनुसार किए जाएंगे टाइपिंग टेस्ट। जिले में प्रतिदिन कोरोना संक्रमण के मामले आ रहे हैं और लगभग 7,200 उम्मीदवारों का टाइपिंग टेस्ट लेना किसी चुनौती से कम नहीं है। हालांकि कर्मचारी चयन आयोग द्वारा जारी किए गए एडमिट कार्ड में यह स्पष्ट लिखा है कि अभ्यर्थी मास्क के साथ टेस्ट देने के लिए आए। वहीं आयोग के कार्यालय में सैनिटाइजर की व्यवस्था भी की गई है। जिस कंप्यूटर लैब में ये टाइपिंग टेस्ट आयोजित किए जाएंगे, वहां पर पहले से ही अलग अलग अभ्यर्थियों के बैठने की व्यवस्था की गई है। बिना एडमिट कार्ड और एप्लीकेशन फॉर्म के नहीं लिया जाएगा टेस्ट। 1 फरवरी से शुरू होने वाले टाइपिंग टेस्ट के लिए कर्मचारी चयन आयोग ने वेबसाइट पर एडमिट कार्ड ऑनलाइन कर दिए हैं और अभ्यर्थियों को अलग से कोई एडमिट कार्ड नहीं भेजा गया है। अभ्यर्थियों को वेबसाइट से एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा। इसके साथ ही एप्लीकेशन फॉर्म भी साथ लाना होगा। फ्रेंड्स, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट करके हमें कमेंट में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।